बारिशों के मौसम में क्या आप भी सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं या फिर बारिश में होने वाली बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं? तो आज से हर रोज ये चाय लेना शुरू करें। अगर आप बाजार की ग्रीन टी लेते हैं तो उसे आप इस होममेड ग्रीन टी से रिप्लेस कर सकते हैं, जो कि बनती है सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ। अगर आपको सुबह दूध वाली रेगुलर चाय लेने की आदत है तो उसे भी आप ले सकते हैं, लेकिन इस चाय को लेने के 1 घंटे बाद। इस डिटॉक्स टी को लेने का सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि अगर आप सुबह उठते ही पहली चीज ये चाय लेते हैं तो ये आपकी पूरी बॉडी को डिटॉक्स करती है, मतलब कि बॉडी से टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है। इसके साथ साथ इसे लेने से हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है, डाइजेशन अच्छा होता है, मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है जो कि वेट लॉस में मदद करता है, और जिन लोगों को एज्मा है या कोई भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। इसको लेने से बहुत आराम मिलेगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक पैन में ले रही हूँ 2 कप पानी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पुदीने के पत्ते। पुदीना हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स को मैनेज करने में हेल्प करता है, जैसे कि एसिड रिफ्लक्स, हार्ट बर्न, पेट की समस्याएं इत्यादि। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट्स होते हैं जो कि एलर्जीज कम करने में हेल्प करते हैं। पुदीने में मेंथॉल होता है जो कि बच्चों और बड़ों में कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स को दूर करने में हेल्प करता है। सो खासकर बारिशों के सीजन में जब भी चाय या कोई भी काढ़ा बनाएं तो उसमें पुदीना जरूर डालें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तुलसी के पत्ते। तुलसी में विटामिन ए, सी, जिंक, कैल्शियम और आयरन बहुत अच्छी क्वांटिटी में होते हैं। ये रेस्पिरेटरी डिजीजेस को ट्रीट करने में और स्टमक को स्ट्रेंथन करने में बहुत हेल्प करते हैं। इसके अलावा ये हेडेक और डायबिटीज को भी ट्रीट करने में मदद करते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कसी हुई अदरक। अदरक भी डायबिटीज के रिस्क को कम करती है। ये एक नेचुरल पेन किलर है जो कि आर्थराइटिस और पीरियड पेन को कम करने में बहुत मदद करती है। ये प्रेग्नेंट लेडीज को होने वाली मॉर्निंग सिकनेस को भी कम करती है और उसके साथ साथ ये वेट लॉस में भी हेल्प करती है। इतना ही नहीं, इसे लेने से कैंसर और हार्ट डिजीज के होने का खतरा भी कम हो जाता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी काली मिर्च। इसमें विटामिन सी, विटामिन ए, फ्लेवोनॉइड्स, कैरोटीन्स और एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। ये खाना डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। इसका एंटीबैक्टीरियल नेचर कफ और कोल्ड को क्योर करने में बहुत मदद करता है। ये चेस्ट कंजेशन को ठीक करने में भी मदद करती है, हमारे फैट सेल्स के ब्रेकडाउन में हेल्प करती है और मेटाबॉलिज्म को और अच्छा करती है, जिसके कारण वेट लॉस में हेल्प मिलती है। तो इस मौसम में काली मिर्च भी किसी न किसी फॉर्म में जरूर लें। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लेंगे और 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से इस चाय को उबलने दें। मैं इसको बिल्कुल ऐसे ही लेती हूँ। अगर आप इसमें कुछ मीठा डालना चाहते हैं तो इसमें आप धागे वाली मिश्री डाल सकते हैं। जब ये चाय आधी रह जाए तब इसे छान लें। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तब इसमें डालेंगे नींबू का रस। नींबू में विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में होता है जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है, वेट लॉस में हेल्प करता है और हमारी स्किन क्वालिटी को भी और अच्छा करता है। सुबह उठकर खाली पेट गुनगुने पानी में नींबू डाल के पीने से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी दूर होती है। इसके साथ साथ ये किडनी स्टोन्स को भी ब्रेक करने में हेल्प करता है। तो जब भी ये हर्बल टी बनाएं इसमें नींबू जरूर डालें। इस चाय को बच्चों से लेके बड़ों तक कोई भी ले सकता है। इसको लेने के कोई नुकसान नहीं है, पर जिन लोगों को अल्सर्स है उन्हें ये चाय नहीं लेनी चाहिए। किसी को अगर नींबू से या इसमें डलने वाले किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो उस इंग्रेडिएंट को आप स्किप कर सकते हैं, पर इस चाय का आपको पूरा फायदा तभी मिलेगा जब आप इसमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। आप चाहें तो इसमें डलने वाले सभी इंग्रेडिएंट्स को ड्राई फॉर्म में मिक्स करके इसका पाउडर बना के भी रख सकते हैं। इस चाय को सुबह जल्दी लेने से ये हमारी बॉडी को क्लीन करने में हेल्प करती है और हमारा मेटाबॉलिज्म भी इम्प्रूव करती है। सुबह के अलावा आप इस चाय को दिन में कभी भी ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो अपनी नॉर्मल चाय को इस हेल्दी चाय से रिप्लेस भी कर सकते हैं। और अगर इस चाय को लेने के बाद आपको नॉर्मल चाय लेने की इच्छा होती है तो 1 घंटे के गैप पर उसे ले सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी आपको मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर आपके पास भी मॉनसून के लिए कोई हर्बल चाय की रेसिपी है तो मेरे साथ शेयर करें, और अगर ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो इसे भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ऑल द बेस्ट।